यदि ऐसा है तो सावधान, आपके कानों में घंटियाँ सा या सीटियाँ ऐसा कुछ आवाज़ें आती है, उसको टिनाइटस कहते हैं। टिनाइटस का बहुत महत्वपूर्ण कारण सेंसरी न्यूरल हेयरिंग लॉस होता है। सेंसरी न्यूरल हेयरिंग लॉस मतलब इनर ईयर सेल्स का परमानेंट डैमेज हो जाना। कोई भी डिग्री रहे हेयरिंग लॉस का, चाहे वह माइल्ड ही क्यों न रहे, आपको टिनाइटस हो सकता है। यदि आप ईयर टेस्ट यानी पीटीए कराते हैं तो यह भी संभावना होती है कि आपका टेस्ट नॉर्मल आए। यदि आपको टिनाइटस है तो कोई ऑडियोलॉजिस्ट या ईएनटी से आप कंसल्ट करा सकते हैं। वे आपके समस्या के अनुसार आपका इलाज करेंगे, जैसे कि साउंड थेरेपी, टिनाइटस मास्किंग थेरेपी, टिनाइटस रिट्रेनिंग थेरेपी, हेयरिंग एड विथ डिवाइस प्लेसमेंट। इससे आपको आराम मिल सकता है।